नमस्कार दोस्तों, क्या सूखी खांसी ने परेशान कर रखा है? तो एक बार ग्रीन लिक्टस डीएस सिरप आजमा कर देखिए। इसमें मौजूद डेक्स्ट्रोमेथार्सोन सूखी खांसी को रोकने में मदद करता है और क्लोरोफेनेरामाइन एलर्जी को कम करता है। लेकिन ध्यान रखिए, इस दवा से नींद आती है, इसलिए गाड़ी वाड़ी मत चलाइए। छोटे बच्चे, गर्भवती महिलाओं और अस्थमा रोगियों को बिना डॉक्टर की सलाह के ना दें। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। धन्यवाद।